क्या आप जानते हैं आज 5 नवंबर है गाय फॉक्स डे, जिसे बॉनफायर नाइट भी कहते हैं। यह ब्रिटिश छुट्टी 1605 के प्रसिद्ध गन पाउडर प्लॉट को याद करती है। गाय फॉक्स ने इंग्लैंड की संसद को उड़ाने की कोशिश की थी, लेकिन उसे समय रहते पकड़ लिया गया। यूके में लोग अलाव जलाते हैं और आतिशबाजी करते हैं इस महत्वपूर्ण घटना को याद करने के लिए। क्या आपने कभी बॉनफायर नाइट मनाई है? हमें इसके बारे में बताएं। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दुनिया भर के इतिहास और समारोहों के बारे में अधिक जानने के लिए।